मेरा नाम है गुंजन गौर। चलिए शुरुआत करते हैं आज के ट्रेंडिंग टॉपिक के साथ। तुर्की में 6.1 तीव्रता का भूकंप आया है। इसके झटके इतने तेज थे कि राजधानी इस्तांबुल के आसपास के इलाकों में भी महसूस किए गए। हेल्थ मिनिस्टर का कहना है कि इस मौके पर 22 लोग घायल हुए हैं और कुछ लोग इनमें से गंभीर भी हैं। ये लोग भूकंप के डर से एक ऊंची इमारत से कूद गए थे। अहंकार में रहने वाले अफ्ती फाता ने एक आंखों देखा हाल बताया है। उन्होंने कहा, मैंने भूकंप के तेज झटके महसूस किए। ऐसा लग रहा था जैसे अपार्टमेंट कांपने से गिर जाएगा। ऐसे ही झटके और भी हमको कई इलाकों में देखने को मिल रहे हैं। अब इससे पता लगाना होगा कि इसकी तीव्रता से और कहाँ-कहाँ इलाकों पे इसकी तीव्रता देखी गई है और कहाँ-कहाँ झटकों को महसूस किया गया है। धन्यवाद।